अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ब्यूटी इन साइमा व्लॉग्स। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको ठीक रखे, खैरियत से रखे, अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। फ्रेंड्स, आज मैं आपको क्रिम्पिंग करना सिखाऊंगी। आपने गौर से देखना है और आपने मेरी वीडियो को पूरी वॉच करना ताकि कोई भी पॉइंट आपसे मिस ना हो और आपको अच्छे से क्रिम्पिंग करना आ सके। मैं आज आपको फ्रंट जो होती है उसको लुक कैसे देते हैं, हम अच्छे से जैसे पफ बनाते हैं उसमें वॉल्यूम कैसे देते हैं, आपको मैं फ्रंट की जो है क्रिम्पिंग करना सिखाऊंगी। आपने देखना है कि मैं कैसे कर रही हूँ, आपने भी इसी तरह से सेक्शन लेकर आपने करने हैं, ठीक है। और ये देखिए मेरे पास इस वक्त रिमिंगटन का मेरे पास क्रिम्पर है, ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छी क्वालिटी का और हाई क्वालिटी का है। आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इस ब्रांड का आप यूज़ करेंगे आपको बहुत पसंद आएगा। बहुत ज़बरदस्त कंपनी है ये, बहुत अच्छे इसके जो भी इलेक्ट्रिक होती हैं चीज़ें और बहुत ज़बरदस्त होती हैं, ये देख सकते हैं आप। इसके नीचे ये इधर पावर का एक बटन है और आप इसके जो 4-5 बटन हैं आप तेज़ और हल्का कर सकते हैं। वैसे तो ये हल्के पर भी बहुत अच्छी क्रिम्पिंग करता है और अगर आपके बाल हार्ड हैं, मोटा है, तो आप इसकी जो हीट है वो बढ़ा सकते हैं। अब आप देखिएगा मैं कैसे क्रिम्पिंग करूँगी इससे, और फॉलो कीजिएगा और आप घर में बहुत अच्छे तरीके से क्रिम्पिंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद रखिएगा। इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को आप गौर से देखें।